الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في رسول الله أسوة حسنة رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما محترم سامعین, اللہ کا فضل, اس کا کرم, اس کا احسان ہے کہ یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ جو ہے چل رہا ہے. گزشتہ قسط میں اس بات پر روشنی ڈالی گئی تھی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلانیہ طور پر توحید کا پیغام دینا شروع کیا, کھلے طور پر اسلام کی طرف لوگوں کو بلانا شروع کیا, تو مشرکین مکہ نے کافی رکاوٹیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں ڈالی. لیکن یہ رکاوٹیں ایسی تھیں کہ یوں کہہ لیجئے ایک دماغی چال, چاہے وہ آپ کے چچا کے پاس جا کر بات کرنا ہو, چاہے مال و دولت کا آفر دینا ہو, چاہے عرب کا بادشاہ بنانا ہو, یا اس قسم کی بہت ساری چیزیں, لوگوں کو بھڑکانا ہو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استہزاء کرنا ہو, ایمان والوں کا مذاق اڑانا ہو, آپ کی حیثیت مکہ کے اندر جو ہے بدنام کرنی ہو, یہ سارے طریقے اور یہ ساری چیزیں وہ لوگ استعمال کر چکے. لیکن ان لوگوں نے دیکھا کہ یہ سارے طریقے کارگر ثابت نہیں ہوئے. اسلام کا پودا بڑا ہوتا جا رہا ہے, اسلام پھیلتا پھولتا جا رہا ہے, لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں, اور اب تو ایسا ہو گیا ہے کہ مکہ سے باہر جو دیگر قبائل ہیں ان کے اندر بھی اسلام کے نام لینے والے لوگ ہو چکے ہیں, اسلام پھیل چکا ہے. دوسری جگہوں پر بھی لوگ جان چکے ہیں کہ ایک شخص ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ نبی ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں اور ان کی یہ یہ تعلیمات ہیں, اب تو مکہ سے باہر بھی پہنچ چکی. تو مشرکین مکہ جو تھے یہ کافی پریشان ہوئے. اچھا, سمجھنے والی بات ہے کہ مشرکین مکہ مکہ کے اندر آباد تھے, اور ظاہر سی بات ہے مکہ شہر کو آباد کس نے کیا تھا؟ ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام والسلام نے. لیکن مرور زمانہ کے ساتھ, وقت کے ساتھ ساتھ یہ لوگ مشرک ہو چکے تھے. آس پاس کے جو قبائل تھے دوسری جگہوں سے آ کر آباد ہوئے تھے, ان کا دیکھا دیکھی یہ لوگ بھی جو ہے بت پرستی میں مبتلا ہو چکے تھے. ایسا نہیں تھا کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کا صراحتاً بالکل صاف طور پر انکار کرنے والے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہے ہی نہیں, ہم اللہ کو نہیں مانتے, ایسا نہیں تھا. اللہ تعالیٰ کو وہ لوگ مانتے تھے. اللہ کے بارے میں ان کا عقیدہ کیا تھا؟ وہ یہ مانتے تھے کہ اللہ خالق ہے, مالک ہے, یہ مانتے تھے. قرآن مجید کے اندر بھی رب ذوالجلال نے اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے, بلکہ صاف لفظوں بیان کیا ہے, وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولَنَّ اللَّهُ. اے نبی, آپ ان سے پوچھئے, سوال کیجئے کہ آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا, یہ ضرور کہیں گے کہ اللہ نے. یعنی مانتے تھے کہ آسمان و زمین کو پیدا کرنے والا اللہ ہے. لیکن پھر اس اللہ کے اس عقیدے کے ساتھ ساتھ ان کا عقیدہ کیا تھا؟ دیوی دیوتاؤں کو, پتھر کی مورتیوں کو, ود سوا, یغوس, یعوق, نصر, ہے نا, یہ سارے, منات, عزا, ان سب کی عبادت یہ لوگ اس لیے کرتے تھے, ان کا عقیدہ یہ تھا کہ ان کے ذریعے سے ہم اللہ کے قریبی ہو جائیں گے, یہ ہمیں اللہ کا خاص بنا دیں گے, ان کے وسیلے سے ہم اللہ تعالیٰ کے خاص ہو جائیں گے. سیم وہی عقیدہ جو آگ کے قبر پرستوں کا ہے.
सेम वही अकीदा जो आज लोग औलियाउल्लाह का नाम लेकर के कब्र पर जाकर सजदा करते हैं, बिल्कुल वही अकीदा सेम। आज भी कितने सारे ईमान वाले अपने आप को ईमान वाले कहते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार करते हैं, लेकिन अकीदा क्या है कि अल्लाह है, अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह सब कुछ करने वाला है, लेकिन ये वली जो हैं बहुत पहुंचे हुए हैं, इनको हम सजदा इसलिए करते हैं, इनके सामने पेशानी इसलिए झुकाते हैं क्योंकि ये अल्लाह के खास हैं और इनके जरिए से हम भी अल्लाह ताला के खास हो जाएंगे। तो यही अकीदा मुशरिकीन मक्का का भी था, जो कि इस्लाम की नजर में, अल्लाह की नजर में कुफ्र था, सीधा सीधा कुफ्र था। ऐसा मानने वाले काफिर थे, कुरान ने कहा है, ऐसा अकीदा अल्लाह ताला को मंजूर नहीं था। इसके साथ साथ उन लोगों का अकीदा क्या था, आप लोग सुनकर के हैरान होंगे कि वो लोग जिन्नातों को अल्लाह का बेटा मानते थे, मलाइका फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां मानते थे, अल्लाह को मानते थे कि अल्लाह जमीन आसमान का खालिक है, लेकिन इस अकीदे के साथ साथ जिन्नात अल्लाह के बेटे हैं, मलाइका फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात का तस्करा सूरह बनी इसराइल वगैरह के अंदर किया है, अल्लाह ने कहा कि अल्लाह ताला ने तुमको बताया है क्या कि ये बेटे हैं ये बेटियां हैं? जब तुम्हारे घर में बेटी पैदा हो जाती है तो तुम लोग अपना चेहरा सियाह कर लेते हो कि बेटी नहीं चाहिए बेटे चाहिए, और अल्लाह ताला को बेटी चिपका दिए, अल्लाह ताला के वास्ते कह दिए कि इसकी बेटियां हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उज़्बिल्लाहि मिन ज़ालिक लम यलिद वलम यूलद, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा ना वो किसी का बाप है ना किसी का बेटा है। ये जो मुशरिकीन मक्का अपना अकीदा बनाए हुए हैं ये बहुत गलत है, और मुशरिकीन मक्का के अंदर एक बहुत ही जो खराब बात थी, आज भी ये चीज़ें पाई जाती हैं लोगों के अंदर, कि मुशरिकीन मक्का जो है उनके अंदर आबा परस्ती थी। आबा परस्ती का मतलब बाप दादा की परस्ती, हमारे जो है बाप दादा यही करते हुए आए हैं तो हम यही करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना भी उनको समझाते, उनको जो है डराते, उनको उनके सामने बहुत सारे दलाइल बयान करते, लेकिन इन तमाम बातों के जवाब में वो लोग कहते हमारे बाप दादा जो करते हुए हैं हम वही करेंगे। सूरह लुकमान की आयत नंबर 21 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही बात कही, अल्लाह ताला ने कहा वइदा क़ील लहुम इत्तबिउ मा अंज़लल्लाहु क़ालू बल नत्तबिउ मा वजदना आबाना, और जब इनसे कहा जाता है कि उस चीज़ की इत्तबा करो जो अल्लाह ने नाजिल की है, कुरान जैसा कह रहा है वैसा करो, अल्लाह ने जो बात कही है वैसा करो, तो कहते हैं नहीं नहीं हम वैसा नहीं करेंगे, हमारे बाप दादा जो करते हुए हम वही करेंगे। आज भी लोगों को जब कुरान और हदीस की बात बताओ कि भाई ये कुरान में ये हदीस में, अरे हमारे बाप दादा ऐसा करते हुए आए हैं और हम ये छोड़ करके नई नई बातों को अपना लें। तो ये सारा अकीदा उनके अंदर था। कुरान के बारे में तो वो लोग कहते थे कि ये अल्लाह का कलाम ही नहीं है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी लोग मिलकर बना लेते हैं, कभी एतराज़ करते बोलते तौरात ज़बूर इंजील अल्लाह ताला ने एक बारगी नाजिल की हमें पता है, तो कुरान अल्लाह ताला धीरे धीरे क्यों नाजिल कर रहा है, पूरा एक साथ क्यों नहीं, यानी मुख्तलिफ किस्म के शुबहात और मुख्तलिफ किस्म की बातें कुल मिला करके वो लोग एक्सेप्ट नहीं करना चाहते थे, कबूल नहीं करना चाहते थे, और इसीलिए दीन हक के रास्ते में वो लोग रोड़े अटका रहे थे, हर जगह टांग अड़ा रहे थे। हत्ता कि जैसा कि मैंने बहुत सारी बातें तो पिछले किस्त में जिक्र कर दी हैं कि इन लोगों ने आप सल्लम को किस तरह सताया, हक के रास्ते में किस तरीके से रुकावटें डाली, इन लोगों ने आप सल्लम की पर्सनल जिंदगी को भी नहीं छोड़ा। अबू लहब जो इस्लाम का सख्त मुखालिफ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सगा चाचा, इस्लाम का सख्त तरीन दुश्मन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी नहीं बनाए गए थे, नबी बनाए जाने से पहले आप सल्लम की दो बेटियां रुकैया और उम्मे कुलथूम रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, इन दोनों का निकाह जो है अबू लहब के दो बेटों उतबा और उतैबा से हुई थी, रुख्सती नहीं हुई थी, सिर्फ निकाह हुआ था, निकाह रुख्सती नहीं हुई थी। जब आप सल्लम ने नबी बनाए जाने के बाद दावत का काम शुरू किया तो उसने क्या किया, अपने दोनों बेटों से आप सल्लम की बेटियों को तलाक देने वाले लगवा दिया कि तलाक दो हमारे बेटे हो तुम, और जो है इनके बाप मोहम्मद साहब ऐसा कर रहे हैं तो तलाक दो, और उन दोनों ने जो है तलाक दे दी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को रुकैया और उम्मे कुलथूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को, रुख्सती नहीं हुई थी।
अब आप लोग के दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि वो लोग काफिर थे, आप सल्लम ने निकाह क्यों किया? जैसे मैंने पहले जिक्र कर दिया कि आप सल्लम के नबी बनाए जाने से पहले फिर भी आप इस निकाह पर क्यों जमे रहे, नबी बनने के बाद फौरन तोड़ क्यों नहीं दिया? क्योंकि उस वक्त कुरान मजीद की ये आयतें, ये अहकामात नाजिल नहीं हुई थी कि काफिरों से शादी ब्याह नहीं कर सकते, ये तो बाद में नाजिल हुई, उस वक्त नाजिल नहीं हुई थी, इसीलिए आप सल्लम उस चीज़ को बरकरार रखे हुए थे। लेकिन अल्लाह का शुक्र हुआ, अल्लाह का करम ही हुआ कि अबू लहब ने खुद ही वो रिश्ता जो है अपनी तरफ से तोड़ दिया, ख़त्म कर दिया, और बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शादी उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से की, और जब बाद में फिर रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हो गया तो फिर उम्मे कुलथूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शादी फिर उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से की। बहरहाल तो अब देखिए हक के रास्ते में कितनी बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, बात सिर्फ बाहर वाली ज़िंदगी की नहीं रह जाती बल्कि लोग आपके घरेलू मसाइल में भी दाखिल हो जाते, घरेलू मसाइल में भी आपको तकलीफ पहुंचाते, आपकी पर्सनल जिंदगी को भी छेड़ते, उसके लिए भी तैयार रहना पड़ता है हक के रास्ते में, क्या से क्या नहीं करना पड़ता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से हमें सबक मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सब झेला और सब्र करके साबित कदम रहकर दिखाया भी दुनिया वालों। इसी तरीके से इन लोगों ने एक और प्लान बनाया, देखिए अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी करने का इन लोगों ने प्लान बनाया, मुशरिकी ने मक्का ने, उन लोगों ने कहा आपस में बैठ करके कि देखो ये जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी वगैरह हैं हमारे बुतों को ख़राब कहते हैं और कहते हैं एक अल्लाह की इबादत करो, एक अल्लाह की इबादत करो, हालांकि वो लोग अल्लाह को मानते थे, ऐसा नहीं कि अल्लाह के इनकार करने वाले, वो लोग भी कहते थे कि हम अल्लाह ताला के मानने वाले हैं, लेकिन दुश्मनी इतनी और इस्लाम के खिलाफ इतनी नफरत कि अपने बुतों की हिमायत में अल्लाह ताला के शरीर मुखालिफ हो गए लोग। बोले कि अब अगर ये लोग हमारे बुतों को गलत कहेंगे ना तो हम अल्लाह ताला के को बुरा भला कहेंगे, हमारे माबूदों को ये लोग गलत कहेंगे तो हम इनके माबूद को गलत कहेंगे, हालांकि ये लोग खुद भी अल्लाह ताला के मानने वाले बोलते थे मगर फिर भी बुतों के इतने चाहने वाले कि अल्लाह ताला की शान में गुस्ताख। जैसे आजकल के मुसलमान बहुत सारे ऐसे है ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करो, सजदा सिर्फ अल्लाह का हक है, ये पेशानी बड़ी इज्जत वाली है, झुकाओ तो रब के सामने झुकाओ। अगर कोई आदमी सिर्फ अल्लाह की तौहीद की बात करे कि अल्लाह ही की इबादत करनी है, किसी गैरुल्लाह के सामने सर को नहीं झुकाना है, तो लोग उसके शरीर दुश्मन हो जाते। ऐसे वीडियोस भी आप लोगों ने देखे होंगे, गालिबन पाकिस्तान का है, अल्लाह ताला रहम फरमाए, हिफाजत फरमाए, आला मकाम दे उस बंदे को, उस आलिम को, कि वो स्टेज पर, गालबन वो बरेलियों का स्टेज था, किसका स्टेज था, स्टेज पर ठहर करके अल्लाह की वहदानियत जिक्र कर रहे थे, उन लोगों को अच्छा नहीं दिखा, माइक सामने से खींच रहे हैं उन लोगों ने, यूट्यूब पर वीडियो मौजूद होगी, मैं खुद देखा हूं, माइक सामने से उन लोगों ने खींच लिया। सोचिए कि अपने जो है गैरुल्लाह के सपोर्ट में इतना ज्यादा सख्त कि अल्लाह ताला की शान में गुस्सा था, वो बंदा क्या कर रहा था, फिर अल्लाह की ही बात तो कर रहा था ना, अल्लाह की शान बयान कर रहा था, और अल्लाह ताला की शान नहीं बर्दाश्त हुई, गैरुल्लाह के सपोर्ट में माई के सामने से खींच लिया और धक्के देकर के जो है सख्ती के साथ स्टेज से भगा दिया। इंशाल्लाह ऐसे आलिमों का बहुत बड़ा मकाम इंशाल्लाह क़यामत वाले दिन होगा। तो बहरहाल उन लोगों ने प्लान बनाया कि हम लोग जो है अगर ये लोग हमारे जो है माबूदों को बुरा भला कहेंगे तो हम अल्लाह को बुरा भला कहेंगे। अल्लाह ताला ने आसमान से आयत नाजिल की नबी के पास और नबी से कहा वला तसुब्बुल्लज़ीन यदउन मिन दूनिल्लाही फयसुब्बुल्लाह अदुवन बिगैर इल्म, मुशरिकीन जिनको पुकारते हैं अल्लाह के सिवा जो है आप समझा दो लोगों को कि उन्हें बुरा भला मत कहें, गैरुल्लाह को भी बुरा भला मत कहें, बस वो गैरुल्लाह हैं, अल्लाह के अलावा हैं, एक अच्छे तरीके से उनके खिलाफ बात करो, कोई गलत सलत बात ना करो, क्योंकि अगर गलत सलत बात उनके माबूदों के ताल्लुक से करोगे तो क्या होगा कि ये लोग बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान में गुस्ताखी करेंगे। ये इस्लाम का उसूल जान लीजिए, आप किसी को दावत दे रहे हो किसी गैर मुस्लिम को तो ऐसा नहीं है कि आप उनकी देवी देवताओं को बुरा भला कहना शुरू करो, ये फायदेमंद नहीं है और ये कुरान के खिलाफ भी है। आप जो आपकी बात है वो सीधा सीधा रख दो और एक अच्छे अंदाज से कहो कि अल्लाह के सिवा जो दूसरे हैं वो कुछ भी नहीं कर सकते हैं, वो गैरुल्लाह हैं, वो बनाए गए हैं, वो कोई चीज़ नहीं बना सकते हैं, एक अच्छे तरीके से गलत सलत होगे तो बदले में वो सामने वाला भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान में जो है गुस्ताखी करेगा। मेरे अजीजों,
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुफिया तौर पर 3 साल तक दावत देते रहे, छुप छुप करके। नबुवत का 4th साल चल रहा है, 4th साल जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुले तौर पर लोगों को समझा रहे हैं, एलानिया तौर पर लोगों को इस्लाम की बात बता रहे हैं। और अभी 4th साल मुकम्मल नहीं हुआ, 1 साल के अंदर ही इतने सारे प्रॉब्लम्स, इतनी सारी परेशानियां मुशरिकीन मक्का ने खड़ी कर दी। सोचो कि वो लोग कितनी मेहनत कर रहे थे इस्लाम के खिलाफ, कितनी साजिशें वो लोग कर रहे थे। और उन लोगों ने क्या किया, जब देखा कि कोई भी हम लोगों का फैसला अच्छा नहीं साबित हो रहा है, इस्लाम आगे बढ़ रहा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामयाब होते जा रहे हैं, लोग इस्लाम के चाहने वाले बन रहे हैं, तो इन लोगों ने क्या किया कि एक कमेटी बिठाई। 25 सरदार तकरीबन मक्का के उसमें शामिल हुए, उसका सरगना अबू लहब था सरदार। 25 लोग बैठे और बात यह तय हुई उस मीटिंग के अंदर कि अब जो है दूर दूर से कुछ नहीं करेंगे, अब सीधा सीधा अटैक करेंगे। जो भी अल्लाह का नाम लेगा, जो भी तौहीद की बात करेगा, जो भी एक अल्लाह की इबादत की बात करेगा, जो भी कहेगा कि हमारे माबूद गैरुल्लाह हैं, जो भी कहेगा कि हमारे माबूद कुछ नहीं कर सकते हैं, हम क्या करेंगे, अब हम उनको दिखाएंगे हम क्या चीज है। अब हम खामोश नहीं बैठेंगे, अब मारेंगे, पीटेंगे, सताएंगे, उनको बताएंगे, ताकत आजमाएंगे, अब जबान नहीं, अब हाथ का इस्तेमाल करेंगे, अब तलवारों का इस्तेमाल करेंगे। ये बात तय हो चुकी है ना। जब बातिल के पास जो है दलाइल की रोशनी में बात करने की बात नहीं रह जाती ना, कि दलील से बात करो, तो बातिल क्या करता है, जुल्म सितम पर उतर आता है, लड़ाई झगड़ा, तू तू मैं तोड़म फोड़, बातिल यही करता है। मुशरिकीन मक्का ने यही किया, जब इनके पास कोई दलील नहीं, कोई बात नहीं, तो क्या किया, ताकत आजमाना शुरू किया इस्लाम के खिलाफ, किया अब ताकत आजमाएंगे, अब बातचीत नहीं, ताकत आजमाएंगे। चुनाचे इन लोगों ने क्या किया कि अब जगह जगह लोगों को सताना शुरू किया, जगह जगह। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करूं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो अबू लहब इतना शदीद दुश्मन, आप सल्लम का सगा चाचा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाजार में जाते और लोगों से कहते, लोगो कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, लोगो कह दो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, कामयाब हो जाओगे, ये बदबख्त पीछे पीछे पत्थर लेकर के घूमता, आप सल्लम के पैरों पर मारता जाता और कहता जाता, कोई इसकी बात नहीं मानना, कोई इसकी बात नहीं मानना, कोई इसकी बात नहीं मानना। आप सल्लम के पैर से खून निकल रहा होता, आप सल्लम बाजारों में चल चल करके ऐलान करते, लोगो कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, लोगो कह दो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, कामयाब हो जाओगे। और ये पीछे चल चल कर पत्थरें मारता और कहता, कोई इसकी बात नहीं मानना, कोई इसकी बात नहीं मानना। जिस इस्लाम को आज हम लोग समझते हैं ना, अपनाए हुए, आराम से बैठते हैं, नमाज पढ़ते हैं, निकलते हैं, आते हैं, जाते हैं, ये इस्लाम ऐसे ही इतने आराम से नहीं फैल गया है, बड़ी कुर्बानियां देनी पड़ी हैं, बड़ी मशक्कतें बर्दाश्त करनी पड़ी हैं, है ना। आज जरा सी तकलीफ हमको पहुंचती है ना, तो हम चीख पुकार उड़ते, क्या होगा। इतनी तकालीफ का सामना मक्का के अंदर मुसलमानों ने किया है ना, उसका 0% भी ये नहीं है, 0 का 0 भी नहीं है आज के दौर में, जो सारी चीजें देखने को मिल रही हैं, इतनी ज्यादा तकालीफ का सामना किया है। मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ बात आज करूं तो अबू लहब इस तरह सताता था, सगा चाचा, और इसकी बीवी उम्मे जमील, जिसका नाम अरवा था, अरवा, उम्मे जमील भी लिखा गया है, उसकी कुन्नियत वगैरह थी। अरवा असल में उसका असली नाम था हरब बिन उमैया की बेटी थी और अबू सुफियान की बहन, उम्मे जमील अबू लहब की बीवी। ये कम नहीं थी अपने शौहर से, ये क्या करती थी, गाली गुलूज, लड़ना झगड़ना वो तो चलता ही रहता था, आप ससलम की पड़ोस में ही रहती थी, बाजू में ही, लड़ना झगड़ना तो चलता ही रहता था। ऊपर से ये जा करके कांटेदार झाड़ काट कर लेकर आती आप ससलम के दरवाजे के सामने, रास्तों में, है ना, बिछा दिया करती थी। पहले ऐसे स्ट्रीट लाइट वगैरह थोड़ी होती थी कि आदमी देख ले, या रोशनी थोड़ी होती थी, चलो अंधेरा रहता था। आप ससलम को जितना भी हो सके तकलीफ पहुंचाती थी, और लड़ने झगड़ने में तो बिल्कुल माहिर थे, बहुत ही ज्यादा। अल्लाह तबारक व तआला ने क्या किया कि कुरान मजीद के अंदर बाकायदा अबू लहब और इस उम्मे जमील के बारे में एक सूरह नाजिल कर दी, सूरह लहब जिसको हम कहते हैं, सूरह लहब। अल्लाह ने क्या कहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तब्बत यदा अबी लहबी वतब, अबू लहब के दोनों हाथ टूट गए और वो खुद हलाक हो गया,
दोनों हाथ टूटने का मतलब पूरा जिस्म उसका खराब हो गया, वो हिलाक हो गया। देखो अल्लाह तबारक व तआला ने, जबकि अबू लहब अभी है, उम्मे जमील अभी है वो औरत, फिर भी अल्लाह तआला ने इस अंदाज से बात की कि ये लोग यानी हिलाक होना इनका तय है, हिलाक हो गए ये लोग, ऐसा नहीं हिलाक हो सकते हैं, बर्बाद हो सकते, कोई गुंजाइश ही अब नहीं, अब ये हिलाक हो गए, अब ये बर्बाद हो गए 100%। अल्लाह ने कहा तब्बत यदा अबी मुतब, अबू लहब के दोनों हाथ टूट गए, मा अग्ना अन्हु मालुहु मा कसब, ना तो उसका माल काम आया ना उसकी कमाई काम आई, सैसला नारन ज़ातल हब, वो अनकरीब भड़कने वाली आग में जाएगा, वो मरातुहु हम्मालतल हतब, और उसकी बीवी भी जाएगी जो लकड़ियां ढोने वाली है, कांटे दार झाड़ काट काट कर लेकर आती है, नबी के रास्ते में बिछाती है, ये भी साथ में जाएगी, फी जी दिहा अबलुमी मसद, और उसके गर्दन में लोहे के तारों की बनी हुई रस्सी होगी। एक रस्सी वो होती है जो नरम मुलायम होती है ना, लेकिन एक रस्सी वो होती है मसद, जो किसी खुरदरी चीज से, कांटेदार चीज से बनाई गई हो, जब वो उससे बांधा जाता है तो ज्यादा तकलीफ होती है। अल्लाह ताला ने कहा ऐसी रस्सी से बांधेंगे फिर जहन्नम में दाखिल करेंगे इन लोगों को, जो अल्लाह ताला ने कहा ना अबू लहब के दोनों हाथ टूट गए, बर्बाद हो गया, बाद में अबू लहब के साथ ऐसे ही हुआ। इस्लाम की मुखालिफत इतनी ज्यादा इसने की, अल्लाह ताला ने जो बात की ऐसे इसके साथ हुआ। बाद में इसके साथ हुआ ये कि इसके जिस्म में जो है ऐसे फोड़े निकल आए थे, ऐसे फोड़े निकल आए थे, सड़ गए थे, बदबू पैदा हो गया और मर गया ये। ऐसी बदबू इसके जिस्म के अंदर थी ना कि इसके बेटे खुद इसके करीब नहीं जा रहे थे, इसको दफन भी करने नहीं जा रहे थे, मर गया सड़ करके, गल करके खत्म हो गया। वो तो बच्चों ने सोचा कि लोग ताना देंगे, इतना बड़ा सरदार, इतने ऊंचे मर्तबे वाला, इतना माल दौलत वाला, ऐसी पड़ा है, कोई दफनाने के लिए नहीं, बेटे तक इसके करीब नहीं जा रहे हैं, गुलामों से कह करके गला खुदवा करके जाकर के उन लोगों ने डाला उसे, गुलामों से कह करके इतनी बुरी मौत मरा, क्योंकि अल्लाह ने कहा ना तब्बत यदा अबी लहब मुत। तो ये दोनों भी हालांकि चाचा चाची थे लेकिन सताने में कम नहीं रहते थे। अच्छा, जब ये सूरत नाजिल हुई तो उम्मे जमील को पता चला कि ऐसी जो है ऐसी बातें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से कही हैं, तो भागी भागी आई, ढूंढने लगी, पत्थर लिया हाथ में, ढूंढने लगी आप सल्लम को, मारूंगी इस पत्थर से, हमारे खिलाफ बात कह रहा है मक्का के अंदर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ खाने काबा के पास बैठे हुए थे, आप सल्लम बैठे हुए हैं, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे हुए हैं, ये पत्थर लेकर गई, अल्लाह ताला ने इसकी निगाहों को पकड़ लिया, मतलब ये अबू बकर सिद्दीक को देख रही थी मगर आप सल्लम को नहीं देख पा रही थी, आप सल्लम बाजू में बैठे हुए मगर आप सल्लम इसको नजर नहीं आ रहे, जाकर कह रही ए अबू बकर तुम्हारे साथी कहाँ हैं, वो खामोश ने देखने लगे, क्योंकि जाहिर सी बात है एक बंदा बाजू में बैठा हुआ है और कोई सामने वाला पूछे कि कहाँ है तो आदमी पहले हरत से देखेगा ना उसकी तरफ कि क्या हो गया इसको, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने कोई जवाब नहीं दिया, देख रहे हैं उसकी तरफ। वो कहने लगी कि मैंने सुना है कि मेरी बुराई बयान करता तुम्हारा साथी, अगर मुझे मिला वो तो मैं इस पत्थर से मारूंगी इसको, इस पत्थर से मारूंगी उसको, वो शायरी करता है और शायरी कह करके मेरी बुराई बयान करता है, मैं भी शायरा हूँ, शायरा हूँ मैं, छोड़ूंगी नहीं उसको, लो मैं भी शेर कह रही हूँ। उसने एक शेर का सीरत की किताबों के अंदर ये शेर आया हुआ, उसने कहा मुजम्ममन असैना वो अमरहू अबैना वो दीनहू कलैना, हमने मुजम्मम की नाफरमानी की, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, उसके हुक्म को तस्लीम ना किया और उसके दीन को नफरत और हकारत से छोड़ दिया, लो मैं भी शेर कह रहा हूँ, मेरे ताल्लुक से वो शेर कह रहा, हालांकि आप सल्लम ने कोई शेर नहीं कहा था, वो तो अल्लाह ताला की तरफ से आयात नाजिल हुई थी, लेकिन वो लोग मानने के लिए तैयार नहीं थे ना, वो लोग कहते थे कि आप सल्लम शायर हैं, शेर व शायरी करते हैं, बदले में शेर पेश कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक वो लोग मुहम्मद के बजाय मुजम्मम कहते थे। मुहम्मद के माने होते हैं जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ की गई हो, और उसका बिल्कुल अपोजिट मुजम्मम, जिसकी सबसे ज़्यादा बुराई बयान की गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कहा जाता कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये लोग आपको मुजम्मम कह रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते कि मैं तो मुहम्मद हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग किसी मुजम्मम को बुरा भला कह रहे हैं, मुझे नहीं कह रहे, मैं तो मोहम्मद हूँ, अल्लाह ताला ने इनके जो है बुरी बातों से मुझे महफूज रखा है, ये लोग मोहम्मद को बुरा नहीं कह रहे हैं,
یا مزمم کو برا کہہ رہے ہیں اور میں تو محمد ہوں, مزمم تو میں ہوں نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی جواب دیا کرتے تھے. بہرحال وہ واپس چلی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ماجرا ہے, آپ تو بازو میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ پوچھ کر کے اتنا سب بول کر کے چلی بھی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ نے اس کی نگاہوں کو پکڑ لیا تھا, اس نے مجھے نہیں دیکھا, صرف تمہیں دیکھا اور تم سے بول کر چلی گئی لیکن مجھے اس نے نہیں دیکھا. اس کے علاوہ تکلیف یہیں بس نہیں ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے بیٹے تھے قاسم, جن کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ابو القاسم تھی, ان کا انتقال ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سب سے پہلے انتقال ہونے والے قاسم ہیں, پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے بیٹے عبداللہ صاحب کا انتقال ہوا. جب دو بیٹے چلے گئے ابو لہب کو پتہ چلا, بڑا خوش ہوا. سوچئے سگا چچا ہے نا, لیکن اسلام کا اتنا شدید مخالف سگا چچا کہ اتنا خوش ہوا, لوگوں میں بانٹتا پھر رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ارے وہ تو برباد ہو گئے, ان کا نام لینے والا کوئی نہیں رہا, وہ تو ابتر ہو گئے. ابتر کا مطلب کہ جس کا کوئی نام لینے والا نہ ہو, جس کے جانے کے بعد دنیا سے کوئی اس کے بارے میں پوچھنے والا نہ ہو, جس کا نام و نشان مٹ جائے, جس کا خاندان مٹ جائے, جس کی کوئی حیثیت نہ رہ جائے. محمد تو ابتر ہو گئے, اٹھ گئے ان کے بچے, خوشی خوشی لوگوں میں بانٹتا پھر رہا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر آیتیں نازل کی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانیک هو الابتر. اے نبی, یقیناً ہم نے آپ کو کوثر عطا کی ہے, تو آپ اپنے رب ہی کے لیے نمازیں پڑھیں اور قربانی کریں, بے شک آپ کا دشمن ہی ابتر ہے. آپ ابتر نہیں ہیں, آپ کا دشمن ابتر ہے. آپ ابتر نہیں ہیں, آپ کا نام لینا دنیا کے اندر رہے گا. اور الحمدللہ آج دیکھیے کہ جہاں بھی اس کائنات کے بنانے والے کا نام لیا جاتا ہے, اس کے بعد ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ضرور لیا جاتا ہے. اگر اذان کے اندر ہم یہ کلمات کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر, ہے نا, اشہد اللہ الہ الا اللہ, وہی ہم یہ بھی کہتے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ, جہاں بھی, یہاں تک کہ نماز کے اندر بھی اگر ہم الحمدللہ رب العالمین پڑھتے ہیں, الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں, تو اس کے بعد ہم لوگ تشہد کے اندر آخری تشہد میں پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ رب العالمین نے آپ کے نام کو اس طرح جوڑ دیا ہے دین اسلام کے اندر کہ اللہ تعالیٰ کا نام لیں, اس کے بعد ہی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ضرور لیا جاتا ہے. اور یہاں ابو لہب خوش ہو رہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ابتر ہو گئے, کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا, اور الحمدللہ آج اس کا نام لینے والا کوئی نہیں, سب اس کو بدبختی سمجھتے ہیں. اور الحمدللہ ہمارے نبی کی شان تو بڑی نرالی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پڑوسی تھے, وہ پڑوسیاں بھی کم نہیں تھے, ایک پڑوسی تو یہ تھا ابو لہب اس کی بیوی, اس کے علاوہ بہت سارے پڑوسی اور بھی تھے آزو بازو, سب بہت سارے لوگ تھے, جیسے حکم بن ابی العاص بن امیہ, عقبہ بن ابی معیط, عدی بن حمرہ ثقفی, ابن الاسدا, یہ سب ایسے لوگ تھے جو بالکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑے ہوئے تھے خالی ستانے کے واسطے بس, یعنی ان کے پاس کوئی دوسرا کام رہتا ہی نہیں تھا صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے کے سوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر کے اندر نماز وغیرہ پڑھتے, اللہ کی عبادت کرتے, کیونکہ دو وقت کی نمازیں تھیں اس وقت, معراج میں باقاعدہ ایک رولز کے مطابق, ایک ٹائمنگ کے حساب سے, ایک ترتیب سے نمازیں اللہ تعالیٰ نے دی, لیکن شروع شروع میں بھی دو نمازیں تھیں, ایک رات میں صبح ہونے سے پہلے فجر وقت پڑھنے کے لیے, اور ایک جو ہے مغرب سے پہلے عصر کے وقت پڑھنے کے لیے, دو نمازیں تھیں تبھی پڑھی جاتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جب نماز پڑھتے, پڑوسی تھے لوگ جانتے تھے, گھر کے بارے میں بھی جانتے تھے, کیونکہ نبی بنائے جانے سے پہلے اچھے تعلقات تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اس طریقے سے بکری کے پیٹ کا جو حصہ ہوتا نا اندر کا, یا یوں سمجھ لیجئے کہ جب بکری بچے جنتی ہے, بچے کی پیدائش ہوتی ہے بکری, اب اس دور میں بکریاں بہت پائی جاتی تھیں, روزانہ کہیں نہ کہیں جو ہے بچے کی پیدائش ہوتی تھی, بکری بچے جنتی تھی, وہ اوجھڑی وہ ساری غلاظت لے کر کے آتے اور سیدھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پھینکتے, گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہی جا کر کے گرتی وہ چیز, کھانا پکنے کا سمے ہوتا تو اس طریقے سے پھینکتے نا کہ جا کر سیدھے ہانڈی میں جا کر وہ کچرا گرتا. اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف وہ چیزیں اٹھا کر لے کر آتے,
दरवाजे के पास ठहरते और कहते, लोगो तुम कैसे रिश्तेदार हो जी, तुम कैसे पड़ोसी हो जी, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो जी। इस किस्म के सलूक करते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वो चीज़ वहाँ से फेंक देते, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म था कि आप बर्दाश्त करें, सब्र करें। और वाकई में सब्र की आखिरी मंजिल क्या होती है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके बताया। हमारे नबी की ज़िंदगी ऐसी ज़िंदगी है कि ना सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज़ को प्रैक्टिकल करके दिखाया कि देखो ऐसे करना है। बाकायदा हर चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हम हासिल कर सकते हैं, प्रैक्टिकल तौर पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मश्क करके उसका बताया कि हाँ देखो ऐसे करना। कितना बर्दाश्त चाहिए ना इन चीज़ों को बर्दाश्त करने के लिए। आज हमारे घर में ऐसा वाकया पेश आ जाए, हम बर्दाश्त कर पाएंगे? किसी भी सूरत के अंदर नहीं, कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन कुर्बान जाइए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारी चीज़ें करके बताई। और बात यहीं पर बस नहीं होती है, बात यहीं पर बस नहीं होती। उकबा बिन अबी मुईत बदबख्त एक शख्स था। मैं बदबख्त इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हदीस के अंदर भी कहा गया है कौम का सबसे बदबख्त आदमी उकबा बिन अबी मुईत, मीम ऐन या ता मुईत, उकबा बिन अबी मुईत, ये कौम का सबसे बदबख्त आदमी। सही बुखारी की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा के पास नमाज पढ़ रहे, अबू जहल उसके साथी उकबा बिन अबी मुईत ये सब बैठे हुए हैं दूर, क्योंकि वही करीबी जो है ये लोग बैठते थे। आप सल्लम नमाज पढ़ रहे हैं, दरअसल आप सल्लम नमाज अक्सर वहीं इसलिए पढ़ते थे और इबादत करते थे या कुरान मजीद की तिलावत करते थे ताकि दूसरे लोग सुने और इसका असर दूसरे लोगों पर हो, इस्लाम कबूल करें। ये आप सल्लम का जो है मिशन रहता था, अक्सर जाकर वहीं कुरान पढ़ते थे। तो इन लोगों ने प्लान बनाया कि फलां कबीले में जाओ, वहां पर एक ऊँट जबह किया गया है, उस ऊँट की ओझड़ी लेकर आओ, बट वगैरह पूरा, अंदर का पूरा हिस्सा पूरा सीधा, कचरा वचरा उसमें से गलाजत नहीं निकाली गई, वो पूरा उठा कर लेकर आओ, ऊँट वहाँ जबह किया गया है। वहाँ से लेकर आए, फिर उसके बाद इंतज़ार करने लगे ये लोग। जैसे आप सजदे में गए, ये लोग जा कर के उकबा बिन अबी मुईत खास तौर से इसने जा कर के पूरा वो हिस्सा ले जाकर आप के गर्दन पर यहाँ बीच में यहीं रख दिया, ले जाकर के पीठ और गर्दन के बीच का जो हिस्सा है बिल्कुल दोनों कंधों के बीच ले जाकर के पूरी गलाजत वहाँ पर रख दी। अब आप सजदे में उठ नहीं पा रहे, क्योंकि जाहिर सी बात है ऊँट की वो जड़ी, ऊँट का इतना बड़ा हिस्सा, वो छोटा मोटा थोड़ी होता है, बड़ी वजनी होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे से सर नहीं उठा पा रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को किसी ने बताया, बाबा को जो है इस तरह लोग सता रहे हैं, तुम्हारे बाबा सजदे में हैं और लोग जो है इस तरीके से वहाँ ऊँट की ओझड़ी डाल दिए, और पूरे हंस रहे हैं, इतना हंस रहे हैं, मजा ले रहे हैं कि एक दूसरे पर गिर पड़ रहे हैं हंसते हंसते हुए, मजा ले। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान है, सजदे सर नहीं उठा पा रहे हैं। फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दौड़ती हुई आती, किसी तरीके से घसीट करके खींच करके उस गलाजत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर से हटाती हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे से सर उठाने के बाद कहते हैं, अल्लाहुम्मा अलैका बिकुरैश, ए अल्लाह इन कुरैशियों को तो खुद देख ले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ की, पूरी हंसी उनकी रुक गई, क्योंकि उनका भी अकीदा था कि मक्का शहर के अंदर बद्दुआ कबूल की जाती है, मुशरिकीन मक्का भी मानते थे। हंसी उनकी रुक गई, गायब हो गई। आप सल्लम ने नाम लेकर के कहा, ए अल्लाह ताला अबू जहल को पकड़ ले, उतबा बिन रबिया को पकड़ ले, शैबा बिन रबिया को पकड़ ले, वलीद बिन उतबा को पकड़ ले, उमैया बिन खलफ को पकड़ ले, उतबा बिन अबी मुईद को पकड़ ले, इन सबको अल्लाह ताला तू देख ले, पकड़ ले इनको। ये तमाम के तमाम लोग जिनके ताल्लुक से अल्लाह के नबी सल्लम ने बद्दुआ की थी ना, जंगे बदर में मारे गए, और बदर के कुएं के अंदर तमाम लोगों की लाशें फेंक दी गई। ये तमाम के तमाम लोग जंगे बदर में हलाक हुए, तमाम के तमाम लोग आप सल्लम को सताने वाले। और बात यहीं पर बस नहीं होती है, अबू जहल तो इतना बदबख्त था कि एक दिन कहने लगा कि अगर मैं अब की बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते हुए देखूंगा ना तो छोड़ूंगा नहीं, मैं जा करके अपने पैर से उनकी गर्दन तोड़ दूंगा अगर यहाँ मैं देखा सजदा करते हुए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो आदत थी, जाते थे इबादत करने के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे और ये अपने लोगों को बता करके निकला कि देखो आज जा रहा हूँ, आज जा रहा हूँ मैं, है ना, और पैर रख करके ही आऊँगा। लोग शाबाशी, गुड, बहुत अच्छा, जाओ जाओ, पूरा चढ़ाने वाले चढ़ा रहे हैं, भेज रहे हैं। और ये गया, जाने के बाद जैसे करीब पहुँचा फौरन जो है ऐसे हाथ मारने लगा जिससे कुछ उसके ऊपर आ रहा हो,
वहां से भागने की कोशिश करने लगा, पीछे हटने लगा, यहां तक कि भाग कर अपने साथियों के पास आकर रुका। लोगों ने कहा ये क्या बात है, तुम भाग क्यों आए और ऐसी हरकत क्यों कर रहे थे जिससे किसी से बच रहे हो तुम? तो कहा दरअसल मेरे सामने पूरी आग ही आग थी और बहुत सारे पर थे, ऐसा लग रहा था मैं उसी में गिर पड़ूंगा, इसलिए मैं भाग करके आ गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाद में जब पूछा गया इस चीज़ के बारे में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा दरअसल वो फरिश्ते थे, अगर अबू जहल और मेरे करीब होता तो फरिश्ते एक एक बोटी उसकी नोच लेते थे, वो पर फरिश्तों के थे जो मेरे चारों तरफ थे। ऐसे ही एक वाकया और भी पेश आया, अबू जहल ने तो प्लान बनाया कि आप सल्लम सजदे की हालत में है, पत्थर लेकर के सर पर पटक दो, मार ही दो, खत्म ही कर दो, खत्म ही कर दो सीधे ले जाकर, यहां तक कि पत्थर उठा भी लिया। आप सल्लम के करीब जाने लगा तो उसके बाद अचानक डर करके पत्थर दूसरी तरफ फेंक करके भागा। लोगों ने अब पूछा अब क्या हुआ, क्यों भागे? तो कहा कि बहुत बड़ा ऊंट था, बहुत बड़ा जबड़ा था उसका मुंह, बहुत बड़ी गर्दन थी, बहुत बड़े बड़े दांत थे, ऐसा जिंदगी में मैंने ऊंट कभी देखा ही नहीं, वो मुझे खाने वाला था, मैं उसके मुंह में आ जाता तो मैं बचता नहीं था, इसलिए देख करके मैं भाग गया। आप सल्लम ने कहा कि हाँ अल्लाह ताला की तरफ से वो सारी चीज़ें मेरे लिए थी हिफाजत के लिए, फरिश्ते मेरी हिफाजत के लिए थे। ये सारी चीज़ें मैं खास तौर से अल्लाह के नबी सल्लम के ताल्लुक से आपके सामने क्यों जिक्र कर रहा हूँ, मैं इसलिए जिक्र कर रहा हूँ कि देखिए जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये लोग नहीं छोड़ रहे थे सताने में इस तरीके से, तो जो आम लोग थे, जो गुलाम थे, जो नौकर थे, जो समाज का कमजोर तबका था, जो इनके नीचे हमेशा रहता था और वो ईमान वाले बन चुके थे, उनका आलम क्या होगा, उनके ऊपर क्या कर रहे थे ये लोग, सोचिए जरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुअज्जज खानदान के, इतने बड़े खानदान के चश्मो चिराग थे और अबू तालिब जैसी शख्सियत का सपोर्ट हासिल था, फिर भी ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना सता रहे थे, तो जरा सोचिए कि अबू जहल के गुलाम जो इस्लाम कबूल कर चुके थे उनका आलम क्या हुआ होगा, अबू लहब के गुलाम जिनके दिलों के अंदर इस्लाम दाखिल हो चुका था उनका आलम क्या हुआ होगा, बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु जो गुलाम थे उनका आलम क्या हुआ होगा, ऐसे बेशुमार लोग कि जो गुलाम थे, और ऐसे गुलाम नहीं नौकरी वाले कि ठीक है तनख्वाह पर काम करने वाले कि भाई नहीं चाहिए तनख्वाह में निकल रहा हूं आपके पास, जर खरीद गुलाम जिनकी जिंदगी के मालिक बने हुए बैठे थे ये लोग, आका मालिक अबू लहब अबू जहल जैसे लोग, उतबा शिबा जैसे लोग, अपने गुलामों के साथ जो ईमान की दौलत से मालामाल हो चुके थे अपने गुलामों के साथ कैसा सलूक करते रहे होंगे, जरा सोचिए। इंशाल्लाह इन बातों का तस्करा मैं अगली किस्त के अंदर करूंगा कि उनके साथ कैसा सलूक किया जा रहा था, उनकी हालत कैसी थी। अल्लाह से दुआ अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को इन तमाम बातों का समझने वाला बनाए और सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में अपनी ज़िंदगी गुजारने वाला बनाए।